वेलकम टू द इजी ट्रिक चैनल फॉर द कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट्स एंड एज वेल एज दो स्टूडेंट्स हु लर्न समथिंग न्यू इन द कंप्यूटर साइंस फील्ड. दिस इज द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द पाइथन लैंग्वेज एंड द प्रीवियस पार्ट्स ऑल प्रीवियस पार्ट्स अवेलेबल अंडर द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. ऑल लिंक्स अवेलेबल अंडर द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. सो दो स्टूडेंट्स हु लर्न about the introductory level and the other parts, kindly see that tutorial and after that you will shift into that tutorial. This is the next part of the shorter video of the control statements and this is the detailed part of the control statements. So those students who don't see the MCQs questions in the last video tutorial shorters, kindly see that video and after that you will shift into that particular part. So in this part we will discuss about the decision and branching statements. We already discussed about that what is decision and the branching statement. So first, decision and branching statement is the if statement, and in if statement this is the syntax. In the simple if there is only one condition, that is only for the true value. Decision making statement having true part and false part, but in the simple if there is only the single test condition and its statements. So in this example we will see the program. The program said that if you have a marks gaining, how much marks you will gaining. So there is the first declaration of the variable, that is score, and equals to integer. हम number देने जा रहे हैं, input करना है हमें and your marks. Fine. And your marks आप directly भी print करवा सकते हो, इस तरह से भी print करवा सकते हो. Condition start हो रही है if that score having greater than or equals to 60, तो print result हो जाए you have passed your exam. There is a single condition in the simple if कि अगर ये prove हो जाती है तो ये print हो सकता है, ये prove नहीं होती तो नहीं होता. Means greater than 60 है, अगर 61 है, 62 है या 100 तक भी जा रहे हैं तो print equal to है तभी. जब इसके नीचे आ गया तो ये print नहीं हो सकती. True part सिर्फ if decision लेता है, but true part का लेता है, false part का ये decision नहीं ले सकता. देखिए output देखते हैं. अगर हम marks print करवा रहे हैं कि अंडर योर मार्क्स ये आएगा 62 आपने लिखा, तो ऑटोमेटिकली कंडीशन प्रूवन है कि स्कोर के पास एंट्री जा रही है हमारी जो पर्टिकुलर पार्ट में 62 इज ग्रेटर देन 60, इट मीन्स ये वाली कंडीशन रन हो जाएगी. एंड अगर हम इसी में ही मार्क्स जो है वो 55 दे देते हैं, तो 55 इज ग्रेटर देन 60, नो कंडीशन इज फॉल्स. इक्वल्स टू 60, अगेन कंडीशन इज फॉल्स, तो हमारी कोई भी आउटपुट नहीं आएगी. इन केस कुछ लोग ऐसे कर देते हैं कि इसमें और डाल के नीचे आप लिख दो कि इफ पर्टिकुलर मार्क्स लेस देन 60, तो आप लिख दो, प्रिंट करवा दो कि सॉरी यू आर फेल. This is not a solution because the branching statement having its next statement, that is if else. Else part में हम definitely false part उसमें ही दे सकते हैं, तो हमें ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है. But in MCQs अगर आपसे पूछ लिया जाए कि if statement simple जो होती है उसमें और condition लगा के आप कर सकते हो, तो definitely आप ये try करिएगा program और लगा के, तो ये चेक करके आपको कर देगा, क्योंकि और एक कंपैरिजन ऑपरेटर की तरह चल रहा है. कंपैरिजन ऑपरेटर्स होते हैं ना इसमें हमारे ही पार्ट पाइथन में, तो ये उस तरह से चल रहा है. और अगर हमें अब फॉल्स रिजल्ट करवाना है तो हम नेक्स्ट स्टेटमेंट देख लेते हैं, इफ एल्स स्टेटमेंट. दैट इफ एंड इन द इफ एल्स स्टेटमेंट देयर इज द ट्रू पार्ट एंड द फॉल्स पार्ट, सो दैट्स व्हाई देयर इज नो नीड द और कंपैरिजन ऑपरेटर इनटू द इफ स्टेटमेंट. बट इफ इट इज put it out into the MCQ questions, definitely you will said yes, because we will add, but that is not compulsory because we have alternate statement, that is the if else statements, there is having two parts, that is true and false. So the same program ही हम उसमें amendment कर रहे हैं. Amendment यही है कि अगर user के marks जो हैं greater than 16 नहीं आते तो उसको क्या प्रिंट होना चाहिए. एल्स पार्ट में हम वो कंडीशन डालेंगे कि अगर कोई यूजर, जैसे उसने सिंपल इफ में 55 ऐड किया तो उसे कुछ भी प्रिंट आउट नहीं मिला, कोई भी आउटपुट नहीं मिली रिटर्न बैक. बट उसको अगर आप चाहते हो कि कुछ आउटपुट मिले, तो आपको कंपैरिजन ऑपरेटर की जरूरत नहीं है, तो आप एंटर करिए इफ एल्स स्टेटमेंट में, एल्स पार्ट में आप डाल दीजिए प्रिंट
सॉरी यू हैव फेल्ड योर एग्जाम्स, तो हम सेम कंडीशन में नंबर डाल रहे हैं 55, तो 55 ये कंडीशन ट्रू नहीं चल रही तो ऑटोमेटिकली कंडीशन हमारी फॉल्स प्रूव हो जाती है. सो कंपैरिजन भी मिल गया, डिफरेंस भी मिल गया सिंपल. और इफ एल्स में क्या है कि इफ एल्स के पास दोनों पार्ट होते हैं ट्रू एंड फॉल्स, उसके पास ट्रू होता है. बट इन केस अगर आपको कोई कह देता है फॉल्स पार्ट है बनाना है तो बना सकते हो विद द और ऑपरेटर. सो नेक्स्ट स्टेटमेंट से हम देखते हैं कि अगर उससे भी ज़्यादा कंडीशन हो, जैसे होता है ना कि कोई ग्रेड्स लगाने हैं बच्चों के या ऐसा कुछ देना है कि आपने कुछ कंडीशंस देनी है ज़्यादा आ गई है, मान लो नंबर्स ग्रेटर देन 60 तो हम चल ही रहे थे कि ज़्यादा है, तो ऐसा हो कि लेस देन भी चेक करना हो, लेस देन 60 बीच में कोई कंडीशन हो ना, जैसे ग्रेटर देन आपका मार्क्स जो है वो ग्रेटर देन 100 हो और मार्क्स आपका लेस देन की कोई कंडीशन हो ऐसे 60 में, इनके बीच बीच में जो आ रहे हैं तो कंपैरिजन बढ़ रहा है ना, तो ज़्यादा एस चाहिए होंगे कि अगर ग्रेटर देन 100 है, लेस देन है या फिर कुछ और है तो फिर आपको मल्टीपल एस चाहिए होते हैं. तो इसके लिए हम स्टेटमेंट यूज़ करते हैं इफ़ एल्स इफ. इफ एल्स इफ को एलिफ भी बोला जाता है, एलिफ है तो तभी सेम पार्ट, इफ एलिफ्स एलस इफ है तो तभी सेम पार्ट. बोलने में एल्स इफ आएगा बट एक्सेंट थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है तो उसको एलिफ भी बोल दिया जाता है, एल्स इफ ही है वैसे वो, ठीक है. सिंटेक्स देख लीजिए, इफ टेस्ट कंडीशन वन, पहले यहाँ पे आएगी कंडीशन तो उसकी स्टेटमेंट्स, देन सेकंड कंडीशन आएगी, फिर एल्स में एल्स इफ में फिर कंडीशन चेक होगी. एक और दो कंडीशंस बन जाती है ना अगर एक से ज़्यादा कंडीशंस है तो आपको फिर इसमें शिफ्ट होना पड़ेगा, तो फिर आप स्टेटमेंट टू पे एंटर हो सकते हो. तो अगर ये दोनों ही कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती तो फिर आप शिफ्ट होते हो अपने एल्स पार्ट में, अदरवाइज कोई इशू नहीं आता. इशू अब हम देख लेते हैं कि अगर हमने मार्क्स इनपुट वही कर रहे हैं, हम उसी प्रोग्राम में अमेंडमेंट्स चल रही है, क्योंकि अगर आपको ये स्टेटमेंट समझनी है तो कंपैरिजन भी समझ आ जाएगा, और अगर डिफरेंट कोई प्रोग्राम बनाना होगा तो आप कभी भी बना सकते हो. जैसे कि ये करना हो कि कोई स्टूडेंट जो है वो वोट कब कर सकता है, तो 18 ईयर्स अबव वाला कर सकता है, नीचे वाला नहीं कर सकता, तो इफ़ में भी बन सकता है वो प्रोग्राम, इफ़ एल्स में भी बन सकता है वो प्रोग्राम, ठीक है ना. तो आप कोई भी कंडीशन चला सकते हो. तो कंपैरिजन कर रहे हैं हम इसलिए भी, सीख रहे हो तब भी. तो सेम हमने लिया है, इनपुट करवाई है मार्क्स, मार्क्स को हमने दे दिए ग्रेटर देन 100 है और मार्क्स लेस देन 0 है. इफ़ इट इज़ ग्रेटर देन 100, इससे भी ज़्यादा है, 100 से ज़्यादा है या लेस देन 0 है, इससे छोटे हैं, इसके बीच में ही आ गई ना सारी कंडीशन, तो मार्क्स इनवैलिड है. कि लेस देन 0 से नीचे गया तो नेगेटिव आ जा रहे हैं, ऊपर गया तो 100% ही तो होती है, तो इनवैलिड मार्क्स भी तो प्रूव करवाने, क्योंकि यूज़र कभी भी जब कोई लेमन एंट्री करता है तो ध्यान ना रखे तो कुछ भी एंट्री कर दे ऑटोमेटिकली उसके सामने भी तो कोई प्रिंट का मैसेज डलवाओगे ना आपकी ये मार्क्स है इनवैलिड. तो एल्स इफ में हमने कंडीशन लगा रखी है कि मार्क्स ग्रेटर देन इक्वल्स टू 60 है अगर ग्रेटर देन 60 मतलब 100 से नीचे नीचे, ठीक है. ग्रेटर देन है 100 तक तो जा ही सकते हैं ना, पहली कंडीशन इनवैलिड हो चुकी है यहाँ पे हमारी, तो यहाँ पे ग्रेटर देन इक्वल्स टू 60 में वो ग्रेटर देन 60 उठाएगा, यू गॉट गुड मार्क्स आएंगे और कॉन्ग्रेचुलेशन, हम एक मैसेज दो प्रिंट करवा रहे हैं, क्योंकि सिंटेक्स कहता है स्टेटमेंट्स प्रिंट करवा सकते हो सिंगल नहीं मल्टीपल करवा सकते हो, तो हमने मल्टीपल भी यहाँ करवा दिए. एल्स हमने बोल दिया कि अगर ना तो ये इनवैलिड हो रहा है ना ही ये ग्रेटर देन और इक्वल टू 60 है, अगर छोटा है तो आप वही कंडीशन प्रिंट करवा रहे हो, सॉरी यू आर फेल. इसी प्रोग्राम में हम एक और अमेंडमेंट कर सकते हैं कि अगर मान लो स्टूडेंट्स को ग्रेडिंग सिस्टम देना हो, कि अगर उसके मार्क्स जो है वो ग्रेटर देन 80 है तो क्या ग्रेड बनता है, लेस देन 80 है तो क्या ग्रेड बनता है, इक्वल्स टू है तो तब तो वही बनेगा ना, उससे भी ऊपर है तो फिर वो बनेगा, तो फिर वो हमारी लूप चेंज हो जाती है, इफ एल्स इफ भी नहीं रहती तो हम नेस्टेड इफ पे काउंटर चेक कर लेते हैं. अब नेस्टेड इफ का सिंटेक्स जो होता है ना वो कैसे चलता है, सिंटेक्स इज वेरी सिंपल. पहले आपने इफ कंडीशंस लगानी है उसकी स्टेटमेंट्स, देन इफ कंडीशंस लगानी है उसकी स्टेटमेंट, देन इफ कंडीशंस लगानी है उसकी स्टेटमेंट, देन इफ उसकी स्टेटमेंट, फिर आता है उसका एज पार्ट, तो ये बन जाती है नेस्टेड इफ, ठीक है. अब ये प्रोग्राम आप खुद बना के ट्राई कीजिएगा ऑन द प्रोग्रामिंग फील्ड जो आपको इंस्टॉलेशन के लिए दिया भी गया है. कंडीशन है हमारी फर्स्ट कि इफ मार्क्स ग्रेटर देन और इक्वल्स टू 90 तो प्रिंट करवाए ग्रेड ए. सेकंड कंडीशन है इफ मार्क्स लेस देन 90
और ग्रेटर देन इक्वल टू 80 कोई डालता है मार्क्स तो उसको ग्रेड मिलता होगा ए। अगर 80 से भी छोटे हैं, लेस देन 80 और ग्रेटर देन और इक्वल्स टू 70 तो ग्रेड बी। अगर 70 से भी कम है उसके मार्क्स तो लेस देन 70 और ग्रेटर देन इक्वल टू 60 तो ग्रेड सी। एंड इफ इट इज द लेस देन 50 सॉरी यू आर फेल बिकॉज इन द प्रोफेशनल कोर्सेज 50% मार्क्स आर कंपल्सरी। सो ग्रेडिंग सिस्टम हमने बना दिया यहाँ पे, दैट इज वेरी वेरी सिंपल। इफ कंडीशंस में हर एक को आपको डालना है, एल्स में आपको ये वाला पार्ट डालना है और आपका नेस्टेड इफ का प्रोग्राम जो है वो कंटिन्यूटी में बन जाएगा। सो हमने इस ट्यूटोरियल में सीख ली है सारी डिसीजन एंड ब्रांचिंग स्टेटमेंट, जैसे सिंपल इफ, इफ एल्स, इफ एल्स, इफ, क्योंकि उसमें एक इफ आनी है एक और एल्स इफ आनी है, बट एक ही एल्स आना है। बट अगर आपको नीड ऑफ द स्टेटमेंट्स मल्टीपल कंडीशंस की पड़ गई है, टू नहीं ओनली, टू तो इसमें भी आ सकती है, टू से ज़्यादा, टू और मोर कंडीशंस पड़ गई हैं, तो फिर आपको नेस्टेड इफ में एंटर करना ही पड़ेगा। एमसीक्यूज़ में भी ये क्वेश्चंस अगर आ जाते हैं तो ऑप्शंस आपको दे सकते हैं, वो तो उसमें से आप चूज कर सकते हैं। सो अगर कोई भी आपका कंफ्यूजन पार्ट है, क्वेश्चन होगा, तो डेफिनेटली यू विल कमेंट इन टू द कमेंट बॉक्स, द रिप्लाई विल बी गिवन विद इन द 24 आवर्स। And the next part of this control statements, that is the looping statement while and for, definitely will be uploaded today till night. Thank you.